अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उम्मीद करती हूँ सब ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम मदनी कायदे में सबक नंबर 4 पढ़ेंगे और सबक नंबर 4 का नाम नहीं दिया हुआ। इस सबक को रवां पढ़ेंगे, यानी इस सबक के हिज्जे नहीं करेंगे बल्कि इसको रवां पढ़ेंगे और हरकत की दुरुस्त अदायगी का ख्याल रखेंगे। हरकत की दुरुस्त अदायगी हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं कि हरकत को लंबा नहीं करते, हरकत को झटका नहीं देते, हरकत को मजहूल नहीं करते, मारूफ अरबी लहजे में पढ़ते हैं। मारूफ लहजे में पढ़ते हैं यानी अरबी लहजे में पढ़ते हैं। हरूफ करीब सोत यानी मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ में वाज़िया फ़र्क करें, यानी इस सबक में जो मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ हैं उनमें वाज़िया फ़र्क करें। जैसे ता है और थौ है, इनकी आवाज़ें आपस में मिलती जुलती हैं, इनमें वाज़िया फ़र्क करना है। जैसे हम पढ़ते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर, अगर शैता पर की जगह हम पढ़ेंगे शैता तो इससे मानी चेंज हो जाते हैं। और कुरान मजीद में हर्फ से हर्फ को तब्दील करने से लहनी जली होती है। लहनी जली कहते हैं बड़ी और नुमाया गलती को, और लहनी जली करने से हराम दर्जे का गुनाह मिलता है और इससे बचना चाहिए। आवाज़ों को खूब आपने पहचानना है, मखरज से हर हर्फ को अदा करना है। जैसे ता है तो उसको ता ही पढ़ना है, थौ नहीं पढ़ना। थौ है तो उसको ता नहीं पढ़ना। इसी तरह राल है, हर्फ होता है कुरान मजीद में अल्लज़ीना, और बाज़ लोग इसको पढ़ते हैं अल्लज़ीना, तो इससे भी मानी चेंज हो जाते हैं। राल की जगह ज़ा पढ़ते हैं। इन आवाज़ों में वाज़िया फ़र्क करके पढ़ना है। प्रैक्टिस करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता ती तू। अब देखिए हरकत को लंबा नहीं करना, ता नहीं पढ़ना, ता नहीं पढ़ना, झटका भी नहीं देना, और देखिए मजहूल नहीं करना है, मारूफ लहजे में पढ़ना है। ता नहीं पढ़ना, ता ते तो ऐसे नहीं पढ़ना। ता ती तू। थौ थुई तू। इसी तरह सा राल और गौ, इनकी आवाज़ आपस में मिलती जुलती है, इनमें आपने वाज़िया फ़र्क करना है। सा को सख्ती से और सीटी की आवाज़ में पढ़ना है, बारीक। राल को नरमी से और बारीक पढ़ना है। गौ को खूब मोटी आवाज़ में पढ़ना है। सा सी सू, रा री वो। आपने खूब प्रैक्टिस करनी है। वो वी वो, फा फी सू। अब देखें फा सीन और सौद, इन तीनों की आवाज़ से मिलती जुलती हैं। फा बारीक नरमी से पढ़ेंगे, सीन बारीक और सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ेंगे, सौद सीटी की आवाज़ के साथ लेकिन पुर पढ़ेंगे, मोटा करके पढ़ेंगे। सा सी सू, सौ सी सू। अब दाल और दौद, इनकी आवाज़ आपस में मिलती जुलती है। दा दी दू, दो दुई दू। दाल बारीक और दौद को मोटा करके पढ़ेंगे।
काफ और कौफ की आवाज़ आपस में मिलती जुलती है। काफ बारीक, कौफ मोटा पढ़ेंगे। का की कू, क की कू। इसी तरह हा और हा की आवाज़ आपस में मिलती जुलती है। हा को हलक के आखिरी हिस्से से, सीने वाली जानिब के हिस्से से अदा करेंगे और भारी आवाज़ में, और हा को हलक के दरमियान वाले हिस्से से निकालेंगे। हा ही हू, हा ही हू। हमज़ा और अक़ैन में भी वाज़ेह फ़र्क करेंगे। देखिए बाज़ लोग पढ़ते हैं ताऊज़ को आऊज़ु, आऊज़ु, आऊज़ु नहीं, आऊज़ु, आऊज़ु, आऊ, आऊ, आऊ। आइन को वस्ती हलक से अदा करें। आ, ई, ऊ। ज़बान को पीछे की तरफ, नीचे की तरफ धक्का दें आप, हलक की तरफ दबा कर रखें। क़ी, क़ू। ख़, ख़ी, ख़ू। ग़, ग़ी, ग़ू। बा, बी, बू। मा, मी, मू। वा, वी, वू। फा, फी, फू। बा, मीम, फा और वाव ये होंठों से अदा होने वाले हुरूफ हैं। ला, ली, लू। ना, नी, नू। रा, री, रू। अब देखिए रा के ऊपर ज़बर था तो रा को हमने पुर पढ़ा, रा के नीचे ज़ेर थी तो रा को हमने बारीक पढ़ा री। रा के ऊपर पेश थी फिर रा को हमने पुर पढ़ा। जा, जी, जू। शा, शी, शू। या, यी, यू। जीम, शीन और या का एक मखरज है। लाम, नून और रॉ का एक मखरज है। इसी तरह बा, मीम, वाव और फा का एक मखरज है। ख और गैन का एक मखरज है। आज की हमारी क्लास यहीं तक है। आपने खूब प्रैक्टिस करनी है इस लेसन की। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।